चलो दोस्तों, देखते हैं किस देश का टेप इस लड़के को संभाल पाएगा। सबसे पहले यह लड़का लड़की इस लड़के को पाकिस्तान के टेप से अच्छे से चिपका लेते हैं, पर ये क्या, पाकिस्तान की टेप के तो धजिया उड़ जाते हैं। और उसके बाद बारी आती है चाइना के टेप की, पर जिस बात का डर था वही हुआ, चाइना के टेप के भी धजिया उड़ जाते हैं। और उसके बाद बारी आती है इंडिया के टेप की, पर क्या इंडिया का टेप पाकिस्तान चाइना के टेप को पीछे छोड़कर जीतेगा या इसका भी पोपट हो जाएगा। लेकिन उससे पहले आप लोग इंडिया को प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और जाते जाते कमेंट में अपना प्यारा सा नाम लिख दो। और अंत में इंडिया का टेप तो इस लड़के को संभाल लेता